क्या आपको भी म्यूकस ज़्यादा बनता है? क्या आपको भी म्यूकस की शिकायत है? और अगर आपको म्यूकस ज़्यादा बनता है, तो ऐसे कौन-से फूड्स हैं जो आपको अवॉइड करने चाहिए आपकी डाइट में, जिसकी वजह से आपको म्यूकस का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो रहा है? वो फूड्स हैं जैसे कि कार्बोनेटेड ड्रिंक्स, कैफ़ीन, अल्कोहल या फिर रेड मीट या फिर जितने भी प्रोसेस्ड फूड्स होते हैं, जंक फूड्स होते हैं, ये सभी आपको अवॉइड करने हैं ताकि आपको ओवर म्यूकस प्रोडक्शन ना बने।